जिसने अपना सफर जीरो से शुरू किया होता है ना, वो जानता है मेहनत की अहमियत। जिसे सब कुछ रखा रखाया मिल गया, वो कहां समझ पाता है मेहनत की कीमत। इसीलिए तो कहते हैं भूखे की बात सिर्फ भूखा जानता है। जिसका पेट भरा हो वो कौन सी भूख पहचानता है। जिसने अपना सफर जीरो से शुरू किया होता है ना, वो जानता है मेहनत की अहमियत। जिसे सब कुछ रखा रखाया मिल गया,